बढ़ई और चिड़िया। वह लकड़ी चीर रहा था कई रातों तक। जंगल की नमी में रहने के बाद उसने फैसला किया था और वह लकड़ी चीर रहा था। उसकी आरी कई बार लकड़ी की नींद और जड़ों में भटक जाती थी। उसकी आरी कई बार लकड़ी की नींद और जड़ों में भटक जाती थी। कई बार एक चिड़िया के खोते से टकरा जाती थी उसकी आरी। कई बार एक चिड़िया के खोते से टकरा जाती थी उसकी आरी। उसे लकड़ी में गिलहरी की पूंछ की हरकत महसूस हो रही थी। एक गुर्राहट थी। एक बाघिन के बच्चे सो रहे थे लकड़ी के अंदर। एक चिड़िया का दाना गायब हो गया था। उसकी आरी हर बार चिड़िया के दाने को लकड़ी के कटते हुए रेशों से खींचकर बाहर लाती थी और दाना हर बार उसके दांतों से छूटकर गायब हो जाता था। वह चीर रहा था और दुनिया दोनों तरफ चिरे हुए पटरों की तरह गिरती जा रही थी। दाना बाहर नहीं था, इसलिए लकड़ी के अंदर जरूर होगा, यह चिड़िया का ख्याल था। वह चीर रहा था और चिड़िया खुद लकड़ी के अंदर कहीं थी और चीख रही थी।